ये देखिए ये चट्टान मैं बता रहा था आपको, और पानी वहां से निकल रहा है, इतना बड़ा चट्टान देखिए, यही वाला चट्टान गाइस, सारा तोड़ ताड़ करके, ये इतना ऊंचा चट्टान था, यहाँ तक था ये चट्टान, और ये पूरे टूट रखे हैं। देखिए गाइस ये बाथरूम था, और कुछ यहाँ से भी भाई पूरा नुकसान हो रहा है। ये देखिए बज जाते हैं मतलब 10-11 बजे। अच्छा तब सब भी तरह था ये कि अच्छा तब कहाँ पर बाहर ही रहे आप? मित्रों सबसे पहले सूरज भाई का आपको प्यार भरा नमस्कार। और अभी हम जा रहे हैं यहीं पास में, तो वहाँ पर गाइस कल रात को ना बहुत ही ज़्यादा टूटा है, और मैं अभी वहाँ पर देखने के लिए जा रहा हूँ। खड़े हो कत टूट ये देखिए यहाँ पर, और पानी भी है भाई यहाँ पर, ये देखिए पानी भी है, कल रात बहुत ही ज़्यादा वो या फिर 2 दिन का पानी। और देखिए गाइस पाइप भी भाई यहाँ पर टूट रखा है, ये देखिए नीचे मंदिर तक भाई, ये यहाँ तक, ये देखिए आगे तक कम से कम लगभग 25-30 मीटर की एरिया में इसने बहुत ही ज़्यादा तबाही मचा रखी है। तो यहाँ पर देखिए गाइस ऊपर से, और यहाँ पर लोगों के घर भी है, तो नुकसान हो रहा है गाइस, आप देख सकते हो। ये देखिए अभी हम ऊपर ले जाएंगे आपको। तो देखिए गाइस यहाँ पर भाई ऊपर ही से ये लास्ट एरिया है ऊपर, वहाँ से टूट के आ रखा है। पर देखिए गाइस यहाँ पर देखिए ये जो चौलाई बो रखी थी वो भी सारा नुकसान हो रखा है। ये देखिए गाइस नीचे बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है टूट करके, और यहाँ से वहाँ बिल्कुल ही ऊपर से ये मलबा रखा है। देखिए गाइस ये बाथरूम था, और कुछ यहाँ से भी भाई पूरा नुकसान हो रखा है। ये देखिए बाथरूम का क्या हाल हो रखा है, आप देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं। और यहाँ पर देखिए भाई पूरा जो जैसे मलबा है वो यहाँ से नीचे आकर, ये देखिए खेत को भी भाई यहाँ पर राजमा बो रखी थी, और राजमा की हालत आप देख सकते हैं नीचे। यहाँ पर भी भाई देखिए मिर्च के छोटे छोटे पौधे थे, और अभी इसमें भाई मिर्च होने वाली थी, और भाई इसका भी नुकसान हो गया है पूरा। देखिए ऊपर से भी यहाँ से ज़्यादा पानी आया है, ये देखिए, और अभी भी आ ही रहा है वहाँ ऊपर उस पेड़ से के नीचे से आ रहा है। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर भाई कुछ परिवार रहते हैं, और वहाँ पर देखिए गाइस पूरा टूट गया है, और यहाँ से नीचे मंदिर तक भाई, और प्रधान जी का घर भी इसी क्षेत्र में आता है नीचे, और वहीं से गुजर के ये नीचे जा रहा है। तो चलते हैं आगे। और ये देखिए पूरा ही भाई घर तक आ रखा है, ये वहाँ से कट रखी है वो रूली, और वहाँ से भाई ये देखिए इतने बड़े बड़े पेड़ भी आ रखे हैं यहाँ पर, तो वहाँ से देखिए वहाँ तक आ रखा है। और यहाँ पर भाई खेतों में भी बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो रखा है, ये देख सकते हैं हम, यहाँ से जा रखा है ये घर से नीचे, और ये देखिए यहाँ से और पूरा यहाँ तक इन्होंने भाई लाइटिंगों है, लाइटिंगों भी है। कितने बज रहे थे मतलब 10-11 बजे के लगभग। अच्छा 11 बजे के लगभग तब सब भी तरह था ये कि सब अंदर ही थे। जब ये आवाज सुनी हमने तब हम बाहर आए, बच्चे और हम सब बाहर आ गए। अच्छा हाँ तब कहाँ पर बाहर ही रहे आप? हाँ इधर उधर रहे बाहर। अच्छा तो अंदाज़ा लगा सकते हैं गाइस कि भाई बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर बच्चे भी थे, और इतने रात को इतना भयानक सैलाब आया। तो 11 बजे रात था, और भाई नुकसान तो हुआ है वो ये देखिए, तो बिल्कुल जस्ट यहाँ से निकल करके ये देखिए यहाँ पर घर है, वहाँ पर आ रखा है ऊपर से, और कुछ यहाँ से आया, और कुछ आप देख सकते हैं ऊपर से ये रास्ता है वो भी टूट चुका है अब, और इन पेड़ों से आ रखा है, आपको नज़दीक से मैं दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए जस्ट मकानी से, और रात 11 बजे भाभी लोग जो है कि बाहर निकले और सब चिल्लाए कि क्या हो गया है, तो इतनी ज़ोर से आवाज़ आई गाइस, क्योंकि हमारा घर भी वहाँ पर है, और वहाँ से भी हमने सुना इतनी भयंकर आवाज़, तो इन्होंने खुद महसूस किया होगा कि कितना ज़्यादा आ रखा है ये मलबा। रात आए जो अच्छा तो देखिए गाइस यहाँ पर भाई बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो रखा है। तो कुछ भाई लोग हमारे ऊपर जा रखे हैं देखने के लिए, तो यहाँ से आ रहे हैं। तो गाइस यहाँ से भाई टूट रखा है वो ये चट्टान, तो यहाँ से बादल फटा है, क्योंकि इतनी भयंकर जो तबाही मची है, तो बादल फटने की वजह से आप देख सकते हैं ये लगभग 3.5 किलोमीटर है, इतना दूर है,
तो यहाँ पर भाई नीचे जो घर थे, अब मैंने आपको अभी आगे दिखाया इस वीडियो में, तो यहाँ पर देखिए काफ़ी भयानक तरीके से यहाँ पर सैलाब आ रखा है। तो उसकी शुरुआत यहाँ से हुई है। आप देख सकते हैं यहाँ पर बादल भी फटे हैं, क्योंकि भाई यहाँ पर इतनी खेत थे बड़े बड़े पेड़ थे, तो भाई उसको भी भाई यहाँ से सीधा नीचे लोगों के खेत तक पहुँचा दिया है। और नीचे जहाँ पर हमने फर्स्ट वीडियो बनाई, तो सारे पेड़ यहाँ के टूट करके वहीं पर स्टॉक हो रखे हैं सब। और वहाँ पर माता जी का मंदिर भी है, आप अंदाजा लगा सकते हैं। यहाँ पर देखिए अभी भी यहाँ पर पानी निकल रहा है, और देखने के लिए यहाँ पर सब लोग आ रखे हैं, और हमारे प्रधान जी भी हैं, और बाकी सब हमारे अंकल जी हैं, भाई जी हैं, और चाचा जी भी आ रखे हैं। क्योंकि भाई 11 बजे से इतने परेशान हो गए थे लोग, क्योंकि बच्चे भी थे अंदर घर में नीचे भाई लोगों के, तो भाई वो चिल्ला करके बाहर आया, देखा तो भाई जो घर के बिल्कुल ही नजदीक आ रखा था ये मलबा, तो 3 किलोमीटर आप अंदाजा लगा सकते हैं, 3.5 किलोमीटर के अंदर इसने इतनी भयंकर तबाही मचा रखी, खेत को नुकसान पहुंचा है, जिसमें राजमा बो रखी थी और मिर्ची थी उसमें, और चौलाई था जो भी है, और रास्ता भी सब चीज़ टूट गया है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर बादल फटे के कारण से ये हादसा हुआ है। देखिए भाई उधर भी टूट रहा है, ये देखिए आवाज़ सुन रहे होंगे, तो भाई देखो यहाँ पर बारिश का, ये देखिए आवाज़ आ रही होगी आपको। इतने सारे लोग हम ऊपर देखने गए थे, और जो बीच में आपने गड्ढा देखा, तो भाई जो ये भी तो हमारे तो तो गाइस यहाँ पर देखिए माता रानी की कृपा, इसी के नीचे माता रानी का मंदिर है। यहाँ पर अभी जो मैंने अभी यहाँ पर वीडियो बनाई थी आगे, तो यहाँ से देखिए माता रानी का मंदिर जस्ट इसके नीचे है, और माता रानी के नीचे हमारे प्रधान जी का मकान है। तो यहाँ से देखिए मतलब माता रानी की इतनी कृपा रही कि भाई बच गए, खाली छोटे मोटे पत्थर गए, और कुछ बड़े पत्थर भी जा रखे हैं। तो यहाँ से भाई अभी हम नीचे जा करके आपको दिखाते हैं सब चीज़ कि वहाँ पर क्या क्या हुआ था। तो गाइस यहाँ से ये ऊपर जो बादल फटे हैं, यहाँ से देखिए यहाँ पर भी भाई पत्थर लग रखा है, और मंदिर में तो उतना ज़्यादा आया नहीं है। और इसमें एक स्पीकर था यहाँ पर लगा हुआ था, वो भी यहाँ से पता नहीं कहाँ चले गए। और यहाँ से गाइस यहाँ से ऊपर आए, तो इतने माता रानी की कृपा रही कि यहाँ पर भाई देख सकते हैं आप, एक हल्का सा पत्थर यहाँ पर आ रखा है, और मंदिर में भाई कुछ नुकसान भी नहीं हो रखा है। और मैं यहाँ से दिखाता हूँ आपको, ये देखिए, तो यहाँ से देखिए इतने बड़े बड़े पत्थर आ रखे हैं, और मंदिर में ये देखिए ये छोटे मोटे पत्थर आ रखे हैं। और भाई इतनी कृपा रही माता रानी का, यहाँ पर 2 करवा थे तो प्रधान जी हमारे, तो वहाँ पर भाई कुछ इस तरह से यहाँ से पलट गया, ये यहाँ तक आ रखा है, यहाँ से पलट गया, और भाई नीचे वाले जो भी हैं वो बच गए। इतनी कृपा हम माता रानी को भाई दिल से भाई शुक्रिया अदा करते हैं माता रानी का कि भाई बच गए। ये देखिए गाइस यहाँ से देखिए, यहाँ से वो ऊपर वाली धार है, वहाँ से पलट रखा है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मंदिर को भाई कितनी ज़्यादा क्षति पहुँच सकती थी, और पत्थर की ये स्थिति है। यहाँ पर देखिए तो ये बादल फटा, उसने इतनी भयंकर तबाही मचा दी। ये देखिए ये जबकि पूरा चट्टान है उसको भी फाड़ रखा है, और यहाँ पर देखिए बड़े बड़े पेड़ थे, यहाँ पर बहुत ही भयंकर पेड़ थे, और ये देखिए साफ तोड़ ताड़ करके। और ये देखिए यहाँ पर ये चट्टान ही था गाइस, पूरा इतना बड़ा चट्टान था, तो इसको भी तोड़ दिया है, लगभग इस पेड़ के बराबर था ये चट्टान। और ये देखिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भाई मैं गिनना नहीं चाहिए, वीडियो तो बनती रहेगी। तो यहाँ पर देखिए गाइस, ये देखिए नीचे, और यहाँ से जस्ट नीचे यहाँ पर नीचे प्रधान जी का घर है। तो देखिए संकट जो है कितना नज़दीक से गुजर के चला गया, तो इतनी भयंकर तबाही हो रखी है। ऊपर से भी जो नीचे रास्ता है वो भी पूरा, जहाँ पर साटी बो रखे थे वो भी नहीं है, और राजमा बो रखी थी वो भी आपको कुछ नहीं दिखेगी। और ये सीधा नीचे गंगा जी तक जा रखे हैं, और इतने विशाल पत्थर आ रखे हैं। तो बादल का भाई जो फटा है, इतनी ज़्यादा तबाही मचाई है इसने। और मंदिर में भी देखिए हल्की थोड़ा बहुत ही पत्थर आ रखे हैं। तो भाई आप कृपा देख सकते हैं कि माता रानी की इतनी कृपा रही है, यहाँ से इधर निकल गया। तो ये देखिए ये बड़े बड़े, और यहाँ पर पहुँच गए हैं सब लोग। तो ये देखिए ये चट्टान मैं बता रहा था आपको, और पानी वहाँ से निकला, इतना बड़ा चट्टान देखिए, यही वाला चट्टान गाइस, सारा तोड़ ताड़ करके, ये इतना ऊंचा चट्टान था, यहाँ तक था ये चट्टान, और ये पूरे टूट रखे हैं। ये देखिए गाइस जो मंदिर में ऊपर माइक था, तो उसके ये हालत हो रखे हैं, आप अंदाजा लगा सकते हैं। यहाँ से भाई ऊपर था ये इस क्षेत्र में, यहाँ लास्ट कॉर्नर में था, और यहाँ पर देखिए उसका पचक करके, और पीछे का पता नहीं कहाँ पर चला गया है। ऐसे इतना बड़ा गड्ढा हो रखा है, जो ऊपर से आए ये पत्थर। ये गाइस यहाँ पर भी भाई पूरा फट चुका है, ये देखिए। तो गाइस यहाँ पर देखिए भाई ये भी फट गया है पूरा, और ये बोल्डर ये देखिए यहाँ से इतने बड़े भयंकर पत्थर आ रखे हैं। ऊपर से जो मैंने वीडियो बनाई वहाँ से बनाए हैं, और यहाँ पर नज़दीक से देखिए इतना भयंकर, और यहाँ से भाई पूरा फट गया है। तो भाई उम्मीद करते हैं कि दोबारा ऐसा ना हो।
बहुत ही ज़्यादा भाई, लोग 11 बजे से परेशान है। और यहाँ नीचे देखिए इतने दूर तक, यहाँ पर ये कुछ यहाँ पर भी आ रखे हैं पत्थर, ये देखिए, और कुछ इसमें भी थे छोटे छोटे पत्थर इसमें घुस रखे हैं। और जो पत्थर मैंने बताया आपको, तो वहाँ पर ऊपर से आ रखे हैं वो यहाँ से, और जो माता रानी के मंदिर है माता रानी का, तो वहाँ से ऊपर से आ रखे हैं। और उतनी ज़्यादा क्षति नहीं है, मंदिर पे नहीं है। और यहाँ से भी मैंने आपको बता दिया है, उधर से भी फट रखा है। और यहाँ पर भी आ रखा पत्थर एक, तो वो पत्थर भाई वहीं पर रुक गया, यहाँ पर नहीं आया। ये छोटे पत्थर कुछ आ रखे हैं, यहाँ पर कुछ यहाँ पर हैं, और कुछ हल्के छोटे मोटे यहाँ पर भी हैं।